की दरीदर हिंदुत्वा, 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 ना रक्षण कोडत दरित्र सरकार अंतिम हिंदुत्व हिंदुत्व हिंदुस्थान पाकिस्तान राहुल खा राहुल खान सरकार हात उठाय कटु मुला सार तो उस्को पकड के मारो रणहेडी सरकार ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಭಾರತ್ ಮಾತಾಕಿ ಜೈ ಅಂತ ಅಂದ್ರೆ ನಾಯಿರದಂಗೆ ಹೇಳ್ಕೊಂಡ್ತಾರೆ ಇವತ್ತು ವಿಧಾನಸೌಧದಲ್ಲಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಜಿದ್ದಾಬಾದ ನಾಯಿಗಳಿಗೆ ಇವತ್ತು ರಕ್ಷಣೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಇವತ್ತು ಎಂತ ದರಿದ್ರ ಸರ್ಕಾರ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕು ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಮುಖೇಶಂಗೆ ಒಬ್ಬ ಒಬ್ಬ ಮುಖೇಶ ಮುಟ್ಟಿದಿರಾ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಮೈ ಮುಟ್ಟಿದಿರ ಪರಿಣಾಮ ಲಕ್ಷಾಂತರ ಮುಖೇಶ್ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿದ್ದೀವಿ ನಾವ್ ಇವತ್ತು ಏನೋ ಕಿಸಿಯೋ ಗೊಂಬಚ್ಚನ ಒಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ಬಂದಿದ್ರೆ ಇಂಥ ಹೇಳಿ ನನ್ ಮಕ್ಳುಗಳು ಒಬ್ಬಂಗೆ ಒಬ್ಬ ಬಂದ್ರೆ ನೋಡ್ಕೋಬಹುದು ಒಂಬತ್ತು ಜನ ಗುಲಾಮ್ ನನ್ ಮಕ್ಕಳು ಬಂದು ಹೊಡಿತಾರೆ ಅಂತ ಇವ್ರ ಮನಸ್ಥಿತಿ ಹಂಗಿರ್ಬೇಕು ನೋಡಿ ಇವತ್ತು ಅಂತ ಜಿಹಾದಿಗಳಿಗೆ ಇವತ್ತು ರಕ್ಷಣೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ ಇಲ್ಲೇ ಮುಡಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಇದೇ ಲಾಸ್ಟ್ ಒಬ್ಬ ಮುಖೇಶ್ ಮುಟ್ಟಿದಿರ ಅನುಭವಿಸ್ತಾ ಇದರ ಇನ್ನೊಬ್ಬ ಹಿಂದೂ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರ ಕೂದಲಾಡೋ ಪರಿಣಾಮ ನೆಟ್ಗಿರಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಇವತ್ತು ಆರು ಜನದಲ್ಲಿ ಈಗ ತೇಜಸ್ವಿ ಸೂರ್ಯ ಅವ್ರು ಬಂದು ಐದು ಜನ ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಸೊ ಹಂಗಾಗಿ ಇನ್ನೊಂದ್ ಜನ ಇದ್ದಾರೆ ಅದರಿಂದ ಐದು ಜನ ಅರೆಸ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಇನ್ನೊಂದ್ ಜನ ಅಂತ ಪೊಲೀಸರು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಅಷ್ಟೇ

तो अभी तुम मत चलाओ करके तो वो मुकेश भाई बोला कि नहीं हमारे बोले दुकान में चल रहे, तो आ, में रहे हम अपने दुकान में चला रहे आपको क्या प्रॉब्लम है तो बोलो आप एकदम आके रोप जा रहे हो बोल रहे मैं आपको मार दूंगा वगैरह सब वो धमकी दे रहे फिर वो बात नहीं सो, वो बोला कैसे मारोगे करके तो आगे गए तो उनके कॉलर सब पकड़े मारपीट किया उन लोगों ने बहुत सारा फिर वो जाके पुलिस शेर ने सिक्स किया है फिर फिर पुलिस स्टेशन गए तो पहले एफ आई आर लिखी तो एफ आई आर में वो लोग पुलिस स्टेशन में गलत लिख लिए गलत लिखे तो कोई तो कार्रवाई नहीं किया पहले तो मना किया था लिखने से उसके बाद जब ज्यादा प्रेशर डाला एसोसिएशन हमारे साथ में पुलिस स्टेशन ज्यादा प्रेशर डाला तब जाके दूसरे दिन हम लोग खुद जाके हमारे दे एसोसिएशन जाके उधर बैठा के उन लोगों से फिर सब दर्ज लिखाई उन लोगों जो लगते सब लोगों का नाम लिखाया है और तीन चार जने फिलहाल बोल बोले अरेस्ट हो चुके हैं तीन चार जने मिस हो स्के तो तो सबको सजा मिलनी चाहिए। बोलो हेल्थ थोड़ा अभी ठीक नहीं है बट अभी उनके सेकंड फ्लोर में इनका घर है उधर बैठे हैं। अभी क्या है उनको इधर सब बहुत लगाए पीछे मार पड़ा है स्पीकर से सरपेट हो गए तो अभी दो लोग 16 साल के थे और उसमें हमारा रिएक्शन बहुत बढ़िया है हमको और संख्या चाहिए और लोग आओ पूरा नगर पट कबन पट जाम कर दो और इनको कड़ी से कड़ी सजा दिलवाओ और हम पुलिस स्टेशन तक जाएंगे हम लोग और बड़े बड़े नेता है तेजस्वी सूर्या हर सक... पूरी बीजेपी भी समाज हमारे साथ है मिल रहे अच्छे अच्छे और राम बक्स एसोसिएशन का सबसे बड़ा हाथ है इसमें वो बहुत हम हमको हेल्प किए मुकेश भाई हमारे बहुत बड़े अच्छे भाई थे हमारे गजिन में ही लगते हैं और उसके बाद आर एस एस वाले वगैरह सब लोग हमारे सपोर्ट में खड़े हुए इसलिए अभी मैटर अच्छा चल रहा है अभी और तीन लोग बचे हुए हैं उसमें से दो अंडर 18 हैं उनको भी सजा मिलनी चाहिए अंडर 18 होने से कुछ नहीं होता है उन्होंने मारा स्पीकर से अंडर 18 होता तो स्पीकर से नहीं मारता था हाथ से मारता था उन उनमें इतना दम है कि उन्होंने स्पीकर से मारा आदमी को वो अंडर 18 हो या कुछ भी हो उनको भी सजा मिलनी चाहिए हिंदू भाई सब अपने साथ एकता बनाए रखे कोई भी काई पे भी किसी हिंदू भाई के साथ घटना तो उनके साथ जुड़े रहे ऐसा नहीं कि एक को देख के भाग के जाए भागो मत जितना भागोगे और भगाएंगे जितना हम लड़ेंगे उतना उतना वो लोग लो डरेंगे आगे से जो, जो संडे को हुआ था झगड़ा संडे को जो झगड़ा हुआ था उसमें लोग आसपास से चल रहे बट चल कोई, बीच कोई बीच में नहीं आया है कोई बीच में नहीं आया है वही बोलना चाहता हूँ जब अपने हिंदू भाई को ऊपर कोई हाथ उठाए कटुआ मुल्ला साला तो उसको पकड़ के मारो को मारो जय श्री राम और अगर और अगर अगर किसी को सपोर्ट वगैरह कुछ भी चाहिए अपने हिंदू भाइयों को तो अपना राम भक्त एसोसिएशन आधी रात को भी तैयार है चाहिए कुछ भी हो चाहिए ग्रुप को एक बार इन्फॉर्म कर दो राम भक्त राम भक्त अपने हिंदू भाई सब एकता बनाए रखे जातियों में मत बैठो सब बोलो हम ए हिंदू हम ए हिंदू